अगर आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इस गुब्बारे को फोड़ने के बाद बैंगनी निकलेगा या पीला? जिनको लगता है इसके अंदर बैंगनी निकलेगा वो लोग लाइक करके कमेंट में भी लिखें, और जिसको लगता है इसके अंदर पीला है वो सब्सक्राइब करके कमेंट में भी लिखे। चलो फोड़ कर देखते हैं किसका जवाब सही है। वैसे दोस्तों, बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ये वाला इमोजी सेंड करता है। दोस्तों, ये तो बैंगनी निकला, जिसका जवाब सही था कमेंट कीजिए।